ढोंगी बाबा बेटा है। मेरा मजाक उड़ाया, गिली गिली चुप बिल्ली बन जा। ए सिमरन कहाँ गई? सिमरन को बिल्ली बनाते आ रहे बाबा। बाबा तो चला। हाँ? ये बाबा कहाँ चला गया? अब इसको ठीक कैसे करूँ? ये स्कूल में बिल्ली को लेके आया। अरे सर ये सिमरन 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 की दी हुई कैट है सर। चल ठीक है ले जा। अरे तू बिल्ली लाया, ये देख तोता। ये क्या बोल रही हो सिमरन? सिमरन? अरे मतलब सिमरन की ये कैट। अरे यार ठीक भी करना होगा इसको। वो बाबा कहाँ गायब हो गया? ताला समझ में नहीं आ रहा है और ढूंढना पड़ेगा उसको। कैट बन के कितनी अच्छी लग रही है। सिमरन होती तो चैन चैन करती रहती दिन भर, ऐसे कितनी अच्छी लग रही है। अरे कहाँ जा रही हो? कहाँ जा रही हो? कैट कहाँ चली गई? ढूंढो उसे। अबे कहाँ चली गई? अबे जमीन खा गई कि आसमान निकल गया? अरे यार ये सिमरन कहाँ चली गई? अब मैं क्या करूं?